है, जिसमें ना सॉल्ट फिल करेंगे। इसका जो सॉल्ट आता है इसमें 3 चीजें होती है, सॉल्ट, रिंसेट और डिटर्जेंट, वो यूज होता है। अगर इन सब की जगह आप वो नहीं यूज करना है तो आप ऑल इन वन होती है टैबलेट, तो टैबलेट यूज कर सकते हैं। तो अगर टैबलेट यूज कर रहे हैं तो सॉल्ट, रिंसेट और डिटर्जेंट तीनों यूज नहीं होंगे। तो आप देखिए ये सॉल्ट का चेम्बर, इसमें फर्स्ट टाइम सॉल्ट फिल करेंगे 1 किलो सॉल्ट पूरा डल जाता है। और फर्स्ट टाइम फिल करेंगे तो 1 लीटर पानी भी डालना पड़ेगा। ठीक है, उसी में हाँ सॉल्ट बता रहा हूँ। नेक्स्ट टाइम जैसे आपको सॉल्ट नहीं सॉरी पानी नहीं डालना है, सिर्फ सॉल्ट डालना है। इसका ना इंडिकेशन आता है आगे जब खत्म हो जाएगा, लगभग 20 दिन के आसपास तो आगे इंडिकेशन आएगा, वो मैं दिखा दूंगा आपको। ठीक है, अभी रखा हुआ है क्या? हाँ आप पहले समझ लीजिए, बाद में डालेंगे अपन। हाँ, ठीक है। ये सॉल्ट डाल दिया अपन ने, ये चैम्बर रहेगा। इसको ना कंडीशन रहती है कि जैसे आप बर्तन की जगह जूठन वगैरह सब निकाल के डालिए। अब बर्तन कौन कौन से चलेंगे आपके? स्टेनलेस स्टील, क्रॉकरी का, प्लास्टिक जो है माइक्रोवेव सेफ जो होता है, हीटिंग सेफ होता है, वो चलता है। माइक्रोवेव को ये चलेगा। हाँ, टपरवेयर वाला चलेगा। हाँ। अब जैसे दूध का जरा जमा ना आपको स्क्रब करके डालना होगा। ठीक है, अब अगर देखिए अब बाहर क्लीन करके डालना, मतलब जूठन निकाल के डालना, ये हफ्ते में एक बार बस खोल के देख लीजिए, साफ करना है इसको। अच्छा, अगर आप नहीं कर रहे तो ये हर वॉश के बाद फिर साफ करना होगा। इसमें अगर कुछ जूठन वगैरह तो वो निकाल लीजिए, हफ्ते में एक बार ना। हाँ, ये पुल करके इसको साफ कर लेना। जैसे थोड़े बहुत खाने के रहता है पार्टिकल, ये होल्स है, ये एरो दिए हुए हैं इसके अंदर। देखते हैं इसमें ये वाला ये ऐसे बस इसको यहाँ रखेंगे। ठीक है, इसको यहाँ रखो और ये क्लॉकवाइज घुमा दिए, लॉक हो गया। एंटी क्लॉकवाइज इस साइड ओपन हो जाएगा और ये क्लोज। ठीक है, ये कल क्लियर हो गया सॉल्ट का और वो वाला चेम्बर क्लीनिंग वाला। ये निकालना पड़ेगा जब वो करना है तो क्लीनिंग में। इसको थोड़ा आगे खींचना पड़ेगा बस। इसको अलग भी रख सकते हो ताकि कोई दिक्कत नहीं, बाहर कर सकते हैं। ये जो है ना, ये रिंसेट का चेम्बर होगा। साइनर डलता है, ड्राइंग के लिए होता है और शाइनिंग के लिए। तो ये दोनों चेम्बर जो है ना, इसमें फुल भर देंगे अपन। इसमें 170 ml के आसपास डलता है। तो ये भर जाएगा तो यहीं दिख जाएगा आपको, और क्लोज कर देंगे इसको यहाँ से। कोई आया, अच्छा पॉज कर लीजिए। कौन आप इसका बताइए, मैं थोड़ा सा। ये सॉल्ट का क्लियर हो गया। ये रिंसेट, इसमें साइनर भरेंगे, यहाँ पूरा दिख जाएगा इस पे। अभी भरेंगे तो वो दिखा दूंगा। बस इसको लगा दिया। तो ये दोनों लगभग 20 दिन के आसपास चलता है। दोनों का इंडिकेटर है आगे, वो दिखाऊंगा जब समझ में आता जाएगा धीरे धीरे आपको, क्योंकि पूरा क्लियर होते जाएगा। इसमें डिटर्जेंट डलता है। अच्छा, डालेंगे और ये क्लोज यहाँ से हो गया, ये ओपन हो गया। ऐसे आगे साइड प्रेस खोल के डालना पड़ेगा डिटर्जेंट। हाँ, खोल के डालना, उसको नहीं दबाना। खोलने के लिए दबाएंगे आगे साइड तक करिए, आराम से करिए। आगे साइड प्रेस, आगे साइड जाने दीजिए, आगे साइड चले। हाँ, ये हो गया। ठीक है, और ये वाला डिओड्राइजर का वर्क करता है। अंदर स्मेल वगैरह आती है फ्रीक्वेंटली, जब आपको लगे 15 दिन में, 1 महीने में, तो ये ऑप्शन ऐड कर सकते हैं। वो मैं बता दूंगा आपको कैसे ऐड होगा। अभी इसको छोड़ते हैं ना। टैबलेट या डिटर्जेंट जो भी डाल रहा है तो इसमें ही डालेंगे। टैबलेट की जगह भी यही है। अगर सॉल्ट रिंसेट यूज नहीं करते तो टैबलेट कर ले। ठीक है, ये क्लियर हो गया आपको चैम्बर में वॉशिंग। 1 मिनट, टैबलेट एक ही टाइम में एक लगती है? एक टाइम में एक डालेगी। अच्छा, आधी से नहीं होता, एक ही डालना। क्या ये निकालने बस का थोड़ा सा उठा के निकाल दे, ये ऐसे और फिर ये ऐसे ऐसे है ना? ऐसे गलत गया क्या? नहीं, सही है, वो जाएगा। ये काहे के लिए ये वाले बता रहा हूँ। ये हो गया क्लियर। अब देखिए यहाँ प्लेट वगैरह रख सकते हैं दोनों साइड। नहीं रखना है तो इनको करेंगे क्लोज। जो इनका स्पेस होता है ना, वो यहाँ कढ़ाई और कुकर आता है। अब कढ़ाई और कुकर का हैंडल जो होता है वो ऐसा नहीं डालना कि नीचे साइड जाए, मतलब क्योंकि ये फैन में टकराएगा, ये नीचे साइड जाएगा, तो ये नहीं करना। ठीक है, तो कैसे रखना? उल्टा रखो। उल्टा ही रखना है, सारे बर्तन उल्टे जाएंगे। थालियां प्लेट खड़े जाएंगे, एक के ऊपर एक बर्तन नहीं जमाना है, नहीं तो वॉशिंग नहीं मिलेगी। क्योंकि पानी जो है ना फैन की तरफ फेंकता है। इसमें सब लाइट वेटेड कुछ भी रख सकते हैं। छोटी छोटी कटोरियां हो गई, या स्पून वगैरह फंसाना तो वो फंसा सकते हैं। कटलेरी रखनी वो रख सकते हैं। हमारी बहू भी ये वाला तो पूरा गिरा के रखती है, पर यहाँ नहीं है उसका। ये नहीं गिरता, ये जो है ना ये फिक्स है, ये सेम रहता है सभी में। वो उसमें उनके में भले ये नहीं हुआ क्योंकि आती नहीं थी किसी मॉडल में। नहीं, ये चीज काहे के लिए? ये थालियों के लिए, थालियों के लिए। ये ऐसे ऐसे फंसती है। बड़ी थाली आ जाती है? नहीं,
ज्यादा बड़ी नहीं है कि वो बता रहा हूँ मैं आपको। ये क्लियर हो गया इसमें। अच्छा, अब बर्तन तो यहीं आएंगे ना, जैसे हाँ, कुकर उकर कुछ कढ़ाई रखना। कुकर और ये थालियां, बस इसके अलावा और कुछ नहीं जाता इसमें। बॉटल फंसाना वो फंसा सकते हैं। ये नीचे का बॉटल की 1 मिनट, बॉटल इसमें उल्टी जाएगी। हाँ उल्टी जाएगी सारा, सीधा नहीं रखना है, पानी अच्छा, स्टोर कुकर होगा। का डंडी इस तरफ रखनी है ना कभी हाँ भी। डंडी है इस साइड ही, अंदर साइड जाएगी। अब इसमें देखिए कोई भी बर्तन इतना बड़ा नहीं हो, थालियां जैसे इसमें टकराए, इनकेस टकरा रहा ना, इसको बाहर करिए सिंपल, यहाँ से एक वो 2 बार उठा लीजिए। अच्छा, नहीं करना, ये नीचे रख दिया, एक ऊपर साइड खींच लिया, पहले ऊपर उठाइए आराम से, एक साइड रख दीजिए कोई दिक्कत नहीं, पहले बैलेंस उठाना पड़ेगा ऐसा ऊपर नीचे। अच्छा, एक साइड भी उठा सकते हैं अगर आपको दिक्कत हो रही है। हाँ, वेट नहीं रखना, नहीं तो आप इसको वजन रखें। जैसे ये इसकी हाइट तो इतनी सफिशिएंट है ना, प्लेटें ज्यादा बड़ी थोड़ी आएंगी। हम प्लेट लाके दिखाएं 1 मिनट, उसके हिसाब से हाइट कर दो। ये क्या है? ये मग वगैरह रखना। देखो ये वाली प्लेट तो नीचे जाएगी, मेरे ख्याल से इस प्लेट के हिसाब से हाइट सेट कर दो। कौन सी? ये तो नीचे रखनी पड़ेगी ना, ये ऐसे ही रखेंगे ना। नहीं जाएगी ना, नहीं जाएगी, नहीं जाएगी। हाँ, इसके हिसाब से सेट कर दो, बस खत्म। आप ये वाली नहीं जाएगी, नीचे जाएगी। अच्छा, ये नीचे जाएगी। हाँ, बस उसके हिसाब से कर दो, हम कर देंगे। ये चली जाएगी इसके हिसाब से, सिंगल स्टेज पे। हाँ, ये अटक रही हो तो काम ही कर दो, क्योंकि अटकने वाला काम मत रखो। हाँ, ये फ्री वाला काम रखो। हाँ, ठीक है। ठीक है, ये प्लेट आ गई पूरी। हाँ, यहाँ छोटी छोटी कटोरियाँ यहाँ रख सकते हैं या मग रख सकते हैं, दोनों को एक दूसरे के अपोजिट कर सकते हैं। दोनों साइड सेम स्पेस है। हाँ, यहाँ पूरे ग्लासेस अपने हिसाब से, यहाँ छोटी छोटी कटोरियाँ, यहाँ छोटी छोटी कटोरियाँ, मग अपने हिसाब से रख सकते हैं। और अगर ग्लास वगैरह सिंपल भी रखना है तो रख सकते हैं, ज़्यादा स्पेस। अच्छा, ये उठा लो। हाँ उठा भी सकते। ये गिलास वैसे उल्टे रखने हैं ना? हाँ सारे उल्टे ही आएगा सर सिस्टम। और यहाँ प्लेटें लगा लो। हाँ, ये नहीं होएगा कुछ, ये बस ये fix है, हाँ, ये वाला। ये कर सकते हैं अपन अपने हिसाब से ना, हाँ जैसे। ठीक है, ठीक है, एक के ऊपर एक बर्तन नहीं रखना, बस ये बर्तन का। अब यहाँ आ जाते हैं अपन, ये पूरा कटलरी के लिए मिल जाएगा, स्पून वगैरह छोटे वाले मग जो होते हैं ना, छोटे वो इसमें भी आ जाएंगे। इसमें देख लीजिएगा, नहीं जाए तो हटा दीजिए। हाँ, वो सिस्टम हमारी बहू क्या है ना, मैं निकाल के जमाती थी मेरे को। इसमें ठीक है। हाँ, तो ये ऊंचा नीचा नहीं होता है ना, पर इसमें ऊंचा नीचे नहीं, बस वही वाला होता सिर्फ है। एक ही बीच वाला। हाँ, बीच वाला। 1 मिनट खींचना बाहर। खींच लीजिए ये। ये क्या था इसमें? जैसे अच्छा, ये है, लॉक है। ठीक, बाहर निकालना हो। ठीक ठीक। वो हमको तो कुछ नहीं करना उसको, तो सिर्फ ये वाले को वो भी नहीं करेंगे ना, प्लेट मत के साइज करना, का हो अपने गया। हिसाब से कर सकते हैं। हाँ, वो और आपका इसमें चम्मच रख लेंगे। अरे इसमें जरूरत कहाँ है, ये तो गेस्ट वगैरह इसमें रखिए। उतना आपको स्पेस लेगा, नीचे कवर कर लेगा स्पेस। हाँ, तो हटा के रख दीजिए, इतना जरूरत नहीं। बहुत सारा है, देखिए कितनी सारी स्पून की जगह। ये क्लियर हो गया अंदर का। ठीक, अब देखिए। अरे चम्मच रखना फिर ये कहाँ रखेंगे? बाद में इसमें रखो। अरे यही तो रखते हैं, मैं निकालती थी ना। मालूम है तेरे को, है ना? पता नहीं है, मालूम यहाँ है। मालूम है ना, सब पता है चम्मच का। तो ये मेरे को ये सारे प्रोग्राम जो आगे दिखा रहा हूँ वो यहाँ भी लिखे हुए हैं पूरे। ठीक है, वो आगे मैं दिखा रहा हूँ। क्लोज करना है तो दोनों साइड से ऐसे क्लोज, ओपन करना है तो ऐसा खींच लेना। कर ले एक बार। पता है मेरे को ये वाला था। मैं शुरू भी क्या करती थी ना, बर्तन जमा। अरे हो, अपने यहाँ घर के कर। फर्स्ट मैन पावर रहेगा वो वाला। हाँ, उसके बाद देखिए यहाँ लिखा हुआ है, देखिए ऑन ऑफ लिखा है। आप स्टूल ले लीजिए, बैठ जाइए, बैठ के देख लीजिए अच्छे से आप। ये ले ज़्यादा लेना अच्छे से समझ में आएगा आपको। अच्छे से बैठ के देखिए। बैठ जाओ। चलिए, अंदर तो क्लियर हो गया। ये ऑन ऑफ लिखा है, ये लिखा है। इसको करा ऑन ऑफ तो ऑटोमेटिक हो जाता है। ऑन ऑफ इसी से होगा। ठीक है, सारे प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम की बटन है, दिख रहा है आपको? अभी लाइट दिख रही है किसके नीचे? ये वाली वाटर सेवर के। वाटर से। ठीक है, अभी देखिए सॉल्ट और रिनसेट दोनों के नीचे लाइट दिख रही है। क्योंकि अपन ने ये भरा नहीं है अभी। सॉल्ट और रिनसेट मैंने बताया, जब भर देंगे तो दोनों लाइट हट जाएगी, बंद हो जाएगी। जब अपन को खत्म हो जाएगा, सॉल्ट पे अगर लाइट चल जाएगी, अच्छा वो लाइट आ जाएगी, भरना पड़ेगा आपको। ठीक है, अब ये प्रोग्राम की बटन इससे चेंज होंगे, तो मैं बता रहा हूँ प्रोग्राम। पहला देखिए क्या लिखा है, ये प्री वॉश। प्री वॉश के नीचे लाइट आ गई। प्री वॉश जो है ना, खंगालने के लिए होता है बर्तन। जैसे आप बाहर चले गए, बर्तन रख लेते हैं, डस्ट आ जाती है, अपन आते हैं पहले एक बार खंगाल लेते हैं ना, ऐसे ही बिना डिटर्जेंट के, क्योंकि अपन वो धूल वगैरह को हटा रहे हैं। तो बर्तन जमाइए, प्री वॉश वाला फर्स्ट ये लिखा हुआ है। 15 मिनट स्टार्ट दबा दीजिए। हाँ, सिर्फ खंगाल देगा। और क्या करना है? स्टार्ट। हाँ, स्टार्ट वाला स्टार्ट कर देना। अब प्रोग्राम इससे चेंज हो रहा है। ठीक है, दिख रहे हैं ना? लाइट शोल्डर चाय नाश्ते के जो बर्तन होते हैं ना, जो गंदे नहीं होते, क्योंकि वो लाइट शोल्डर, अगर वो आपको चलाना है तो वो चला। अब तो मेरे को एक कॉमन वाला, हाँ वैसे बता दो आपको। लाइट शोल्डर स्टार्ट का मैम यही रहेगा। ठीक है,
अब देखिए ये आ गया वाटर सेवर। हाँ। अगर आपको कुछ भी नहीं करना, अगर आपको कुछ भी हेडेक नहीं पालनी, पूरा कंप्लीट साइकिल मिलेगा आपको वाटर सेवर पे, लेकिन टाइम सबसे लंबा है 3 घंटे 42 मिनट। लेकिन ये ना सेविंग मोड है, इलेक्ट्रिसिटी और वाटर कंजप्शन कम होता है, तो आपको कुछ नहीं करना, सीधा पावर ऑन करिए और स्टार्ट कर दीजिए। तो 3.5 घंटे चलेगी? 3.25 घंटे का है। हाँ। वो स्टॉप होके चलता है, इसलिए इको मोड होता है वो। अच्छा, आप जैसे बोल रहे थे ना लगा के छोड़ तो दिया, इसमें रात लाइट में ज़्यादा नहीं चलेगी? नहीं, अच्छा, इसमें कम जलती ऐसा? कम चलती है। वो क्या है, टाइम ज्यादा है लेकिन रुक रुक के चलती, सोक टाइम। तो अपन रात में चला दिया सब रोड, चलाएंगे कभी दिक्कत नहीं, लगा के छोड़ है ना? सकते हैं। हाँ, है ना? अपन वो घबराने की याद नहीं है, ये लाइट चलेगी फिर अपने तो फिर वो वापस स्टार्ट तो होएगी कि जैसा वॉशिंग मशीन है वैसे ही सेम ही है, अपना वहीं से चालू हो सेम जाएगी। प्रोसेस रहती है, बस इसमें बर्तन धुलना, उसमें कपड़े धुलना। नहीं, तो इसमें जैसे 1.5 घंटे बाद में बंद हो गई, तो बंद फिर हो 1.5 घंटे बाद में फिर से चलेगी कि 1.5 घंटे बाद बंद हो जाएगी सर, मैंने बताया ना, जैसे पूरी बंद हो जाएगी? हाँ, फिर वापस 3 घंटे चलेगी? क्यों चलेगी? नहीं, वहीं से एक बार स्टार्ट हो बताइए, जाएगी। एक वहीं बार बंद आपका है। प्रोग्राम हाँ, तो हाँ। नहीं चलेगी। हाँ। जैसे मैं बता रहा हूँ ना, मशीन अगर आपको पता हो तो एक बार चलाते, मैम चलाते थे उनको पता, एक बार चला दिए बंद हो गया प्रोग्राम, दूसरी बार अपन फिर से चलाएंगे, अपने को चलाना तो कंटिन्यूसली रनिंग क्यों लेगा, उसका प्रोग्राम एंड हो गया, वो खत्म हो गया साइकिल, हमें कुछ नहीं करना। नहीं, मैं मेरी बात समझो, जैसे रात में लगा दिए, हाँ, रात में समझो 10 मिनट की लाइट गई है चली गई है, और वो मशीन चली 2 घंटे, हाँ, तो फिर यदि लाइट आ गई बैकअप तो हो जाएगा। फिर बैक हो, यानी 3 घंटे फिर चलेगी वो? नहीं, बैकअप नहीं, मतलब जहाँ बैकअप स्टॉप नहीं, जहाँ हुआ से वहीं से stop हो चलो वहीं जाएगा। से। वहीं से रनिंग हाँ, ठीक है, वो समझ गया। डिपेंड करता है किस मोड पे, ड्राइंग साइकिल पे थोड़ा सा टाइम रिड्यूस की जगह थोड़ा सा बढ़ भी जाता है, हाँ, चलो 4-5 कोई बात मिनट इधर उधर हो चलो जाता है, ठीक चलेगा, क्योंकि वो वो चलेगा। डिपेंड करता है किस टाइम पे लाइट गई है, उसके हिसाब से। तो ये आपका अच्छा, ये तो रात वाला हो गया, और जैसे बाई चांस दिन में लगा रहे हैं उससे तो भी कोई यही दिक्कत लगा नहीं, वो सकते भी हैं। लगा सकते हैं, उससे रात दिन का कोई फर्क हाँ। नहीं। अगर आपको इमीडिएटली बर्तन नहीं चाहिए तो चला सकते हैं। अब आता है इजी केयर, आप जो बोल रहे हैं ना, ये 1.5 घंटे का सर कंप्लीट साइकिल मिलेगा फिर ड्राइंग के साथ। अगर आपको छोटा प्रोग्राम चलाना तो फिर इजी केयर चलाइए और स्टार्ट करिए, इजी केयर लिखा हुआ है, इसके नीचे लाइट है हाँ, ये फिर Easy तो Care पहले क्या करेंगे, इजी केयर के लिए दबाएंगे? नहीं, इससे दबाएंगे, ये ऑन ऑफ प्रोग्राम करा, से? इससे दबाएंगे, इसके नीचे लाइट आ जाएगी ये। अच्छा, पहले ये ऑन करा, हाँ, फिर ये दबाएंगे, हाँ, तो ये रुक इजी जाइए। केयर का आ जाएगा। अब करिए, ऑन करिए, रुकना पड़ता है थोड़ा, रुकिए, इन्वर्टर है। अब फिर ये रुक जा नहीं, अभी रुकिए, आए नहीं वापस ऑन लाइट। करिए, इमीडिएटली वर्क नहीं करता ये। अब फिर ये program- दबाओ। हाँ, हाँ, आ गया, हाँ, आ गया, बस क्या करना है फिर, स्टार्ट दबा अभी स्टार्ट, ये इधर, ये ऊपर वाला है। हाँ, ये स्टार्ट है ना इधर? हाँ, वही तो है। अच्छा, तो ये इजी केयर आएगा कैसे? ये प्रोग्राम से आपने ही तो जो लगाया। करा ये ऐसे ही आएगा ना, और फिर अब दूसरा करना है तो? अब क्या करेंगे, अब तो कैंसिल करना पड़ेगा पहले आपको, इसको दबा के रखें तो कैंसिल हो जाता है, दूसरा प्रोग्राम लगाना है तो 3 सेकंड दबा के रखेंगे, अब 1 मिनट में कैंसिल होगा ये 3 सेकंड में रख दो तो दब कैंसिल हो जाता है, अच्छे जैसे से उसमें है ना वैसे ही है। जैसे सेम है बॉस को वाला ये कैंसिल करना। ये चेंज तो जैसे इससे हो रहा है ना, आप देखिए ना, आपने खुद नहीं लगाया, हाँ, हाँ, वो तो ऑन ऑफ लगाया करा था, हाँ, इससे नहीं, program जैसे लगाया ये तो था। इजी केयर हो गया, अब दूसरा अब लगाना है तो जाएंगे ना उसके दूसरे लिए। पे, ये अब बोल तो रहे क्लियर हो एक एक समझ लिया मतलब हाँ, वो तो अब एक समझ में आ साथ गया। पूरे लेंगे तो कुछ भी समझ में नहीं हाँ, आएगा, सही एक बात है। पार्टिकुलर समझेंगे तो बराबर समझ में आएगा आपको। अब ये पूरा कैंसिल हो अब गया। ये कैंसिल हो गया, ठीक है। अब दवाई प्रोग्राम आप ही करिए, प्रोग्राम सीधा, 1 मिनट रुकिएगा अभी थोड़ा सा। अब इजी केयर पे आ गया, अब एक बार दबाइए प्रोग्राम। अभी कितना है, क्या लिखा है, सुपर अभी 50 सुपर लिखा है, 50 ठीक है। मिनट। ये 50 मिनट का है, हाँ। अगर आप चाहे डेली यूज में चला सकते हैं, लेकिन इसमें ड्राई नहीं मिलेगा बर्तन आपको, ये अच्छा, ड्राई नहीं मिलेगा। ड्राई नहीं होता इसमें, ये 50 मिनट का प्रोग्राम है, ठीक है। अच्छा, स्टार्ट कौन सा जल्दी रहेगा, चाहिए वही तो ये रहेगा। वाला करके धूप में रख दिए वो तो। हाँ, ड्राई स्टार्ट का वही रहेगा, ठीक है। अब वापस प्रोग्राम पे दबाइए, प्रोग्राम अरे ये इधर है ना अमिता। अच्छा, अच्छा, हाँ। अब ये 3 प्रोग्राम है, सुनिए पहले ध्यान से। ऑटो डेलिकेट होता है, हाँ। ऑटो डेलिकेट में ऑटो का मतलब ये टेम्परेचर लिखा 30 to 50 डिग्री। ऑटो डेलिकेट मतलब जो क्रॉकरी के बर्तन होते हैं अपने, उसके लिए प्लास्टिक के धुल रहे हैं आप। अगर इनके पार्टिकुलर प्रोग्राम बात है, इजी केयर तो मैंने बताया सभी का बर्तन के लिए। अगर आपको डेलिकेट वाला लगाना है तो आप ये लगा सकते हैं, अच्छा। क्रॉकरी अगर जैसे आप तो ये बटन ये चालू करना है, ये वाला लगा के स्टार्ट कर देंगे, फिर दबाइए प्रोग्राम। ये ऑटो डेलिकेट प्रोग्राम है, ठीक है। अब ये आता है ऑटो नॉर्मल, इजी केयर का सेकंड वर्जन है ऑटो नॉर्मल, लेकिन ये 2 घंटे 5 मिनट का। हल्का सा आपको लग रहा है थोड़े बहुत गंदे बर्तन है हल्के से कभी, उसके लिए आप ऑटो नॉर्मल लगा सकते हैं, ज्यादा अच्छी वॉशिंग के लिए। अच्छी वॉशिंग होती है इससे ना। फिर लगाइए, 1.5 घंटे में बढ़िया मिल फिर जाता है। प्रोग्राम पे जाऊँ। हाँ, फाइनली ऑटो इंटेंसिव है, बहुत ज्यादा ग्रीसी बर्तन है, मतलब ऑयली वाले ज्यादा बर्तन है, जैसे हमारे फेस्टिवल वगैरह पे बहुत ज्यादा ऑयली वगैरह का काम होता है क्योंकि बनते ही है, तो आप वो वाले बर्तन इसमें डाल के चला सकते हैं। लास्ट का प्रोग्राम ऑटो इंटेंसिव है, अच्छा, उस पर ऑटो लिखा है, वो यहाँ मिल जाएगा आपको सारे। ये देखिए, कभी इनकेस कंफ्यूजन हो,
ये डेलिकेट, ऑटो नॉर्मल, ठीक है, और ये ऑटो प्रोग्राम या ये टेम्परेचर अपने आप ले सेट कर ऑटो सर यहाँ पे, और ये ऑटो इंटेंसिव होता है, ये वाला लास्ट वाला ये टेम्परेचर अपने आप सेट कर ले। ऑटो जो भी प्रोग्राम अच्छा, जो नॉर्मल अपन डेली में यूज करना है वो कौन सा करना? केयर कर लीजिए आप, इजी 1.5 केयर, घंटे का, 1 घंटा ये वाला। तो मैं करूँ फिर से एक बार तो जाइए, प्रोग्राम पे जाऊँ ना पहले? हाँ, फिर अब अब तो जाइए आप, कर ही दो तो जब यूज हो जाएगा दवाइए उसी पे। इसी प्रोग्राम को ही? हाँ हाँ, अभी इजी केयर पे आ गया। कहाँ अभी इजी केयर अभी नीचे अच्छा, आएगा तो ना, हाँ नीचे, तब इसको कैसे करूँ? उसी वापस पे दबा दबा वापस। हाँ अब आने जी के रहा 3 घंटे टाइम 42 देख मिनट लीजिए, 1 घंटा 34 मिनट हाँ, रहता है और इजी फिर केयर अभी का। ये स्टार्ट कर दूंगा। बस स्टार्ट कर देंगे आप, और 3 घंटे 42 मिनट कौन सा है? वो जब भी ऑन ऑफ करेंगे आप, ये वाला ये वाटर सेव लिखा है जो अच्छा वो 3 घंटे 42 मिनट का। 42 मिनट का ये आ गया, वो देखिए वही लगा हुआ है। ठीक है, ये क्लियर हो गया आपके? हाँ, कुछ डाउट है अभी? एक बार और रिवीजन कर दीजिए। प्री वॉश जो है ना खंगालने के लिए हाँ, था, लाइट सोल्ट चाय नाश्ते के बर्तन है उसके लिए, वाटर सेवर है, सेविंग मोड है, जब भी आप ऑन ऑफ करेंगे यही मिलेगा आपको। इजी केयर में डेली यूज का चला सकते हैं आप, पूरा है विद ड्राइंग के साथ। 50 मिनट का इनमें ड्राइंग नहीं मिलेगी, 50 मतलब 1 घंटे से नीचे वाले में कौन कौन से 2 प्रोग्राम ऊपर के और एक 50 मिनट वाला, ठीक है। ऑटो डेलिकेट, ऑटो नॉर्मल, ऑटो इंटेंसिव। डेलिकेट वाला जो है ना क्रॉकरी वगैरह के लिए, ऑटो नॉर्मल है जो आप डेली यूज में चलाना चाहें, इजी केयर का सेकंड वर्जन होता है, हल्के फुल्के ज्यादा गंदे बनते हैं इसमें, और ऑटो इंटेंसिव है बहुत ज्यादा ऑयली वाले बर्तन है उसके लिए। कोई भी लगाने के बाद स्टार्ट यहाँ से कर देना। अभी क्लियर हो गया? अब जो ये वाला डिले है, टाइमर लगा सकते हैं, बर्तन अभी नहीं धुलना, आप जमा के सब रख दीजिए, 1 घंटा 2 घंटा 3 घंटा आप टाइमर डाल सकते हैं। अच्छा, डिले पे दबाते आएंगे और स्टार्ट करके छोड़ देंगे। इस बर्तन जमा के रख देंगे। हाँ, और डिले पे वो करके ये आ गया, ये देखिए 1 घंटा 1 आवर 2 घंटे, यानी वो उस घंटे भर चालू हो जाएगा अपने आप। हाँ जितने घंटे का लगाएंगे उतने घंटे बाद ऑटोमेटिक चालू हो जाएगी, बस स्टार्ट करके छोड़ना है अपने को। तो ये तो अपने को कम जरूरत नहीं है, वही इसकी तो क्या फायदा, मतलब कंफ्यूज होंगे, इसकी जरूरत नहीं, हम तो डायरेक्ट उससे ही कर लेंगे काम। नहीं बता रहे लिखा है। हाँ, वो सिस्टम जो है वो उसमें। बताना पड़ेगा। हाँ, अब ये सारे एक्स्ट्रा ऑप्शंस आते हैं, जरूरत नहीं पड़ती है लेकिन आपको बताता हूँ। ये सारे प्रोग्राम थे, ये प्रोग्राम के अंदर की सेटिंग होती है। तो पहला जो सिंबल है बीच में सर्कल दिख रहा है आपको, ये टैबलेट है। आप ये सॉल्ट रिन से डिटर्जेंट यूज नहीं कर रहे तो टैबलेट यूज करना होगा, तो ये सिलेक्ट करना पड़ता है। ऑप्शन पे जाके सिलेक्ट होगा, वो बताऊंगा अभी सिलेक्ट करना आपको। बॉटल का जो सिंबल है वो एक्स्ट्रा रिंस होता है, और ज्यादा अगर आपको खंगालना है तो बर्तन उसके लिए होता है। हाफ लोड है, अपर रैक लोअर रैक, इसमें ऊपर दिख रही बास्केट ऊपर है, इसमें नीचे सर वो दिख रहा है ना स्क्वायर में दोनों, इसमें ऊपर इसमें नीचे, तो ऊपर वाले रैक चलेगी, इसमें सिर्फ नीचे वाली। ये लीप पे अभी लाइट दिख रही है आपको, ऑटो डोर ओपनिंग है। जब भी आप ये वाला प्रोग्राम वाटर सेवर लगाएंगे आपको इतना डोर ऑटोमेटिक यहाँ से इतना खुला हुआ डोर मिलेगा आपको। अगर ये नहीं दूसरे समझ में आया मेरे को, क्यों? जब बंद हो जाएगा ना ऑटोमेटिक इतना डोर खुल जाता है, मतलब स्टीम वगैरह निकालने के लिए। अच्छा, अपने आप खुल जाता अगर आप ऐड करेंगे तो। बाकी इसमें 3 घंटे 42 मिनट में खुद ही है, ऑटोमेटिक है। खोल बाकी दूसरे में ऐड करना है तो बताऊंगा अभी ऐड करना। ऑटो इंटेंसिव है, बहुत ज्यादा ग्रीसी और ज्यादा गर्म पानी ऐड करना है तो उसके लिए। अच्छा, और ये एक्स्ट्रा ड्राइंग है, जो जितना सुखा रहा और ज्यादा ड्राइंग करनी तो टाइम बढ़ जाएगा, थोड़ा सा ड्राइंग और बढ़ जाती है। अब देखिए मैं दूसरे पे लगा के बता रहा हूँ। अब ये सारे ऑप्शन है, ये ऑप्शन का बटन दिख रहा है नीचे, सिलेक्ट कर। जैसे अपने को टैबलेट यूज करनी है, अपन ऑप्शन पे दबाएंगे, लाइट आई इसके नीचे और सिलेक्ट कर दीजिए बस, और स्टार्ट कर देंगे। ऐसे ही सेम जो भी चाहिए आपको सिलेक्ट कर दीजिए। मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे ये भी नहीं चाहिए, मैं ऑप्शन पे दबाते जाऊँगा। मुझे ऑटो डोर ओपनिंग चाहिए, मैंने ये ले लिया। अच्छा, टैबलेट करना है तो टैबलेट वाला बटन करना पड़ेगा सर। पहली बार एक बार में ऑप्शन और सिलेक्ट दबा देंगे बस। अच्छा, और टैबलेट नहीं रहा तो फिर कोई जरूरत नहीं यहाँ से है। करना पड़ेगा टैबलेट का ना, इस तरफ से। अच्छा, आप ये बताओ टैबलेट सही रहती है कि वो पाउडर सही रहता है, क्या बोलते टैबलेट अच्छा रहता है। अच्छा, जैसे अपन को बीच में खोलना है, जैसे अब वो खोल सकते हैं वो डायरेक्ट। बताइए आप। स्टार्ट पे एक ही बार दबा दीजिए, पॉज हो जाएगा वो, हाँ, तुरंत खोल देंगे, तुरंत खुल जाएगा। हाँ। जैसे आपने बीच में बंद करा था, मैंने बोला था ये वाला चालू करना है, ये चालू हो गई ये चालू कर दी, कैंसिल करना पड़ेगा उसको। तो फिर कहाँ से? कंटिन्यू दबा के रखिए, कंटिन्यू दबा, हाँ छोड़ना नहीं है अभी, छोड़ना नहीं है, कंटिन्यू दबाना। 1 सेकंड आएगा ना यहाँ पे, 1 मिनट आ जाएगा तब। हाँ, हम बंद कर दो। अच्छा, अभी 1 मिनट में कैंसिल हो जाएगा। अब कैंसिल होगा वो, ये पूरा हट जाएगा ना तो फिर कैंसिल होगा वो। तो ये वॉशिंग मशीन जैसे ही है, सेम है वो तो सर, प्रोग्राम चेंज रहते हैं, है तो वही चीज़। ये जैसे ही हट जाएगा तो कैंसिल हो जाएगा वो।
और ये कैंसिल हो गया। अब ये खुल जाएगा डोर। नहीं, फिर ये ऐसे इसके थोड़ी लिए ना वो करना खुलता है, पड़ेगा। कैंसिल करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट खुल जाता है ये आपका। सीधा आप स्टार्ट भी है तब भी खोल सकते हैं। सीधा एक बार बस स्टार्ट है, उसी पर पॉज कर दीजिए। जैसे ये स्टार्ट है, उसी को दबा दीजिए, एक बार पॉज हो जाएगा। अब देखिए जो मैंने बताया था ना, आयन टेक, ये डिओड्राइजर काम जो करता है ये, इसको एक्टिवेट करने के लिए देखिए अंदर स्मेल वगैरह आ रही था, ये आयन लिखा है ये। हाँ, इसको 3 सेकंड दबा के रखिए। डिस्प्ले पे देखिए 3 सेकंड लिख कर आएगा, आयन लिख कर आएगा। ये आयन लिख गया, ये देखिए ये एक्टिवेट हो गया। लाइट जल गई हो? ये 24 घंटे तक ऑटोमेटिक एक्टिवेट रहेगा, बिना बर्तन के चला सकते हैं आप। ये अंदर जो स्मेल वगैरह आती है उसको हटाने के लिए। हाँ, अच्छा इसमें तो वो कितनी देर चलाना पड़ेगा? 24 घंटे ऑटो एक्टिवेट होता है। आपको अगर बंद करना है तो सेम देखिए, बंद कैसे करेंगे, इस पर ही दबाए, उसी पे 3 सेकंड फिर दबा के रखिए, नॉर्मल हो जाएगा। अब ये वाला फिर से बताइए। ये नॉर्मल पे पहुंच गया। अंदर इसको एक्टिवेट करना हो तो यहाँ आयन लिखा है, हाँ, इसको ऑप्शन की बटन को 3 सेकंड दबा के रख लीजिए। 3 सेकंड ना? वहाँ आयन लिख कर आएगा तब छोड़िएगा, बस छोड़ आ गया। अब सेम अंदर हटाने नीला के लिए भी सेम दबा के रख लीजिए। 3 सेकंड आने देना। ये नॉर्मल आ गया, बस छोड़ दीजिए। ये हो गया। तो ये जरूरत है कि लेकिन इसकी ले सकते हैं सर, यूज इसकी तो जरूरत पड़ेगी ना इसमें। बाकी की इसकी क्लीनिंग करने, जो स्केलिंग जब जाती है ना, वाइटनेस डी स्केल आता है ना, सफाई वाला पाउडर, इसमें डालिए डिटर्जेंट वाले में। बाकी ऐसा ही एक पैकेट ऐसे ही डाल देना पूरा, ऐसी बाहर। हाँ, अंदर और डाल बाकी दीजिए। इसमें हाँ, ये 50 मिनट का प्रोग्राम जो है ना, वो लगा के बस स्टार्ट कर दीजिए। ये सुपर 50 था। वो कितने महीने में एक बार? हाँ, 1 महीने में। डी स्केल मैंने में एक बार। तो ये यहाँ इसको स्टार्ट, इसको दबाने पहले ये प्रोग्राम, फिर ये और फिर स्टार्ट। हाँ, ठीक। ये काय के लिए? फनल सॉल्ट डालने के लिए सर। अब ले आइए आप सॉल्ट, बताइए, बंद कर देते हैं।